राधे राधे। जय श्री कृष्ण। नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ एक प्रेरणादायक कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक समय की बात है, प्राचीन काल में एक राजा था। राजा के पास बहुत सारे बागीचे थे। एक दिन राजा अपने बागीचे में टहल रहे थे। राजा के बागीचे में एक बड़ा विशालकाय पेड़ था। उस पेड़ पर दो चिड़िया रहती थी। राजा रोज सुबह अपने बागीचे में टहलने जाते थे। एक दिन सुबह राजा ने देखा चिड़िया का घोंसला पेड़ से नीचे गिर गया। राजा ने पास जाकर देखा तो घोंसले में चिड़िया के अंडे थे। 4 अंडों में से एक अंडा फूट गया था और बाकी 3 सुरक्षित थे। उस फूटे हुए अंडे में से चिड़िया का बच्चा बाहर आ गया, जो कि बिल्कुल सुरक्षित था। राजा ने सिपाहियों से कहकर घोंसला सुरक्षित पेड़ में रखवा दिया। कुछ दिन बाद बाकी के 3 बच्चे भी अंडे से बाहर आ गए। उन बच्चों की माँ उनको दाना लाकर खिलाती और चोंच में कीड़े मकोड़े लाकर उन्हें खिलाती। धीरे धीरे वो बच्चे बड़े होने लगे और अब माँ उनको उड़ना सिखाने लगी। बच्चे थोड़ा सा फड़फड़ाते और उड़ने की कोशिश करते, लेकिन उनमें से एक बच्चा बिल्कुल शांत बैठा रहता। ना वह उड़ने की कोशिश करता, ना ही फड़फड़ाने की। यह सब दृश्य राजा देख रहे थे। अगले दिन सारे बच्चे उड़ना सीख गए और वो माँ के साथ भोजन की तलाश में जाने लगे। किंतु वह बच्चा वहीं बैठा रहा। वह अपनी जगह से ना हिलता, ना उड़ने की कोशिश करता। एक सुबह राजा ने देखा वह चिड़िया का बच्चा अकेले बैठा हुआ था। राजा को आश्चर्य हुआ कि यह चिड़िया का बच्चा क्यों नहीं उड़ रहा। राजा ने देखा कि चिड़िया के बच्चे को उसकी माँ दाना लाकर खिला रही थी। राजा ने विचार किया कि इसकी माँ इसको ऐसे दाना लाकर कब तक खिलाएगी। राजा ने सिपाही से कहा, जाओ पेड़ पर चढ़ जाओ और इसे उड़ाने की कोशिश करो। सिपाही ने वैसा ही किया, किंतु वह चिड़िया का बच्चा बिल्कुल भी नहीं उड़ा। राजा ने सिपाही को नीचे उतरने को कहा और आदेश दिया कि जाओ नगर में सूचना दे दो कि जो व्यक्ति इस चिड़िया के बच्चे को बिना हानि पहुंचाए उड़ा देगा, उसे इनाम दिया जाएगा। सभी ग्रामीण वासियों ने एक एक करके कोशिश की, किंतु चिड़िया एक टहनी से दूसरी टहनी पर जाकर बैठ जाती। वह बिल्कुल भी नहीं उड़ी। सारे गांव वाले उसे उड़ाने में असफल रहे। अंत में राजा निराश होकर अपने महल चले गए। शाम होते ही एक व्यक्ति राजा के महल आता है और कहता है, महाराज, मैंने सुना है कि पेड़ से चिड़िया उड़ाने वाले को पुरस्कार देने का ऐलान किया गया है। राजा ने कहा कि हाँ, लेकिन उसे कोई नहीं उड़ा पाया। इसमें भला तुम क्या कर लोगे? वह व्यक्ति बोला, महाराज क्षमा कीजिए, मुझे अभी सूचना मिली। मैं राज्य से बाहर गया हुआ था। आप चिंता मत कीजिए, सुबह होते ही मैं उस चिड़िया को उड़ा दूंगा। अगली सुबह वह भागते भागते राजा के महल की तरफ आया और बोला, महाराज देखिए, चिड़िया बाकी चिड़ियों के साथ उड़ रही है। राजा ने बागीचे में जाकर देखा कि चिड़िया बाकी चिड़ियों के साथ उड़ के जा रही थी। राजा को बड़ी खुशी हुई, लेकिन राजा ने जैसे ही पेड़ की तरफ देखा, पेड़ की सारी टहनियाँ काटी हुई थी। राजा को बड़ा गुस्सा आया। राजा ने उस व्यक्ति से पूछा, तुमने बिना आज्ञा के पेड़ की टहनियाँ क्यों काट ली? वह व्यक्ति बोला, क्षमा कीजिए महाराज, उस चिड़िया को उड़ाने के लिए पेड़ की टहनियाँ काटना बहुत ही जरूरी था, क्योंकि वह चिड़िया अपनी आरामदायक स्थिति में रहना चाहती थी। उसे पेड़ पर बैठे बैठे सब कुछ मिल रहा था। जब मैंने पेड़ की डालियाँ काट ली, तब उसके पास उड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था, तो उसे उड़ना पड़ा। अब वह जीवन की खुशी व तकलीफ का अनुभव कर पाएगी। राजा को उसकी सोच और सूझबूझ पर बड़ी खुशी हुई।
और राजा ने उसे पुरस्कृत करके घर भेज दिया। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, हमारे जीवन में कई बार हमें अपने आप को आरामदायक स्थिति में रखना अच्छा लगता है। जब तक हमारे जीवन में कोई संकट नहीं आ जाता, तब तक हम जीवन में कुछ नया करने का नहीं सोचते। इसलिए इससे पहले संकट आए, आराम छोड़े और मेहनत कीजिए। उस चिड़िया की तरह डाल कटने का इंतज़ार मत कीजिए और जीवन में आने वाली चुनौतियों और समस्याओं के लिए लड़ने के लिए तैयार रहिए। और अगर आपको ये प्रेरणादायक कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।